بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس, اٹ از تسبیح اللہ یور میتھمیٹکس ٹیچر. ویلکم یو آل ٹو دا 10th لیکچر آف میتھمیٹکس فار گریڈ 9. ان دا پریویس 9 لیکچرز وی کمپلیٹڈ چیپٹر 1 میٹریسز, آل دی ایکسرسائزز پلس ریویو ایکسرسائز آف چیپٹر نمبر 1. اف یو آر فیسنگ اینی ٹائپ آف پرابلم ان چیپٹر 1 نمبر 1, اینی ٹائپ آف کوسچن, you can ask in the comment section. We will make a separate video for your question answer. ٹھیک ہے, کوئی بھی آپ کو اگر question سمجھ نہیں آ رہا, کوئی step سمجھ نہیں آ رہا, تو آپ comment section میں اس exercise کا نمبر لکھے اور ساتھ میں question نمبر لکھے, exercise number 1.2 or 3 جو بھی exercise ہے, اور ساتھ میں question number, اور اگر کوئی پارٹ ہے کویسچن کا تو وہ بھی مینشن کرے, کویسچن نمبر 4 part 2 یا اس طرح سے جو بھی ہے تو وہ آپ مینشن کر لیں, تو آپ کے کویسچنس پر الگ سے ایک ویڈیو بنائیں گے. ٹھیک ہے, تو پھر آپ اس میں اپنی کویسچن کا آنسر دیکھ سکیں گے. ناؤ وی ول کم ٹو دا چیپٹر نمبر 2, ریئل اینڈ کمپلیکس نمبرز. ریئل اینڈ کمپلیکس نمبر, ریئل نمبر کیا ہوتے ہیں, کمپلیکس نمبرز کیا ہوتے ہیں, یہ اس چیپٹر میں ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے. After reading this chapter, یہ اس کے ایسے لاز ہے, the student will be able to know about these all things. Real number کیا ہوتے ہیں, complex number کیا ہوتے ہیں. As we know that real number is a union of set of rational and irrational number. Real number جو ہوتے ہیں یہ rational اور irrational numbers کے sets کا union ہوتا ہے. جب آپ rational اور irrational number کو combine کر کے لکھتے ہیں تو ان سے جو بڑا set بنتا ہے وہ real numbers کا set کہلاتا ہے. real numbers کو ایک number line پر کیسے represent کریں گے وہ طریقہ ہم سیکھیں گے. terminating decimal کیا ہوتا ہے, non-terminating recurring decimal کیا ہوتا ہے, یہ سب کچھ جو ہے ہم اس chapter میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ سب سے پہلے اس کے exercise پر ایک نظر ڈال دیں تو اس کے ایکسرسائز میں آپ دیکھیں کچھ نمبرز گیون ہیں اور ان نمبرز کے جو ہے ان کے حوالے سے کچھ کویسچن ہیں. فرام کویسچن 1 to 10 کنسیڈر دیز نمبر, ان میں سے ہول نمبر کون سے ہے, انٹیجرز کون سے ہے, ایرریشنل, نیچرل, ریشنل نمبر, ریئل نمبر کون سے ہیں. پھر کہا گیا کہ کون سے ریشنل نمبر ہے لیکن انٹیجر نہیں ہے, کون سے انٹیجر ہے لیکن ہول نمبر نہیں ہے, کون سے انٹیجر ہے لیکن نیچرل نمبر نہیں ہے, اور کون سی ریئل نمبر ہے لیکن انٹیجر نہیں ہے. پھر اس کے بعد جو کویسچن نمبر 11 ہے, یہ ان کی ڈیسیمل ریپرزنٹیشن کرنی ہے, پوائنٹس میں یہ کس نمبر کو ریپرزنٹ کر رہا ہے. لاسٹ کویسچن جو ہے وہ یہ ہے کہ ان فریکشن کو ہم نے نمبر لائن پر ریپرزنٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو پہلے سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ نمبر سسٹم جو ہے یہ کیا ہوتا ہے, اور نمبرز مطلب کون سا سیٹ ریئل نمبر کا ہوگا اور کون سا ریشنل اور کون سا ایرریشنل. فرسٹ آف آل آپ لوگوں نے کلاس 7 اور 8 میں پڑھا ہے, یہ سارے ڈیفینیشن آپ لوگوں نے پڑھا ہے, جسٹ ریکال کرنی ہے. ریشنل نمبر از اے نمبر دیٹ کین بی ایکسپریسڈ ان دا فارم پی بائی کیوں, ویئر پی اینڈ کیوں آر انٹیجر اینڈ کیوں ناٹ ایکول ٹو 0. یہ سب نے پڑھا ہوگا یہ ڈیفینیشن. اب پی بائی کیوں کیا ہے, پی بائی کیوں مینس مطلب فریکشن فارم, ایک نمبر اوپر ہو ایک نیچے ہو, جس طرح یہ ہے 3 اوپر ہے 4 نیچے, یہ پی بائی کیوں فارم ہے, تو یہ ریشنل نمبر ہو گیا. لیکن اس کے علاوہ یہ باقی ادھر یہ -17 اور 1 اور یہ 1.25 یہ بھی ریشنل نمبر ہے. لیکن آپ کہیں گے کہ اب اس میں تو پی بائی کیوں نہیں بن رہا, تو اس کا آنسر یہ ہے کہ کوئی بھی نمبر جو کہ اس طرح ہو جس کی نیچے کوئی نمبر نہ ہو, تو ہر نمبر کی نیچے ہم ڈیوائیڈ بائی 1 لکھ سکتے ہیں, اور وہ ڈیوائیڈ بائی 1 لکھنے کے بعد وہ نمبر پی بائی کیوں شیپ میں آ جائے گا. یہاں پر اس نمبر کے ساتھ پوائنٹ ہے, تو جب آپ پوائنٹ ہٹائیں گے تو نیچے لائن لگائیں گے, پوائنٹ کی جگہ 1 اور 2 اور 5 کی جگہ 0 0, مطلب 100 نیچے آئے گا. تو 125 اور 100, تو وہ بھی ایک ریشنل نمبر بن جائے گا. ریشنل نمبر کی ڈیفینیشن یہ اس کی سٹینڈرڈ ڈیفینیشن ہے کہ کوئی بھی نمبر جس کو آپ پی بائی کیوں کے شیپ میں ریپرزینٹ کریں لیکن نیچے والا نمبر 0 نہیں ہونا چاہیے, یہ ریشنل نمبر کہلائے گا. یہ اس کے جو ہے ایگزامپلز ہے. دا سیٹ آف ریشنل نمبر از ڈینوٹیڈ بائی کیوں, ریشنل نمبر کا سیٹ جو ہے وہ کیوں سے ریپرزینٹ ہوتا ہے, اور ایر ریشنل نمبر کا سیٹ جو ہے وہ
क्यों प्राइम से, क्यों डैश, क्यों प्राइम इससे रिप्रेजेंट होता है। कंसिस्ट ऑफ ऑल दोज नंबर विच आर नॉट रैशनल, और इस सेट में वो सारे नंबर होते हैं जो कि रैशनल नहीं होते। इट मींस के रैशनल और इरेशनल नंबर का जो सेट होता है दोनों डिसजॉइंट होते हैं। डिसजॉइंट मींस कि अलग अलग होते हैं। जो नंबर रैशनल सेट में होगा क्यों सेट में, वो इरेशनल सेट में नहीं होगा, और जो इरेशनल सेट में होगा वो रैशनल में नहीं होगा। अब फॉर एग्जांपल कंसिडर अंडर रूट थ्री और पाई आर इरेशनल नंबर, ये इरेशनल नंबर्स हैं। इनके अलावा अंडर रूट टू भी है और स्मॉल ई है, लेकिन वो आप फिर आगे पढ़ लेंगे, तो वो सारे इरेशनल नंबर है। द सेट ऑफ रियल नंबर डिनोटेड बाय आर इज़ द यूनियन ऑफ सेट ऑफ रैशनल एंड इरेशनल नंबर। दस क्यों यूनियन, क्यों प्राइम या क्यों डैश इक्वल टू आर, यानी रैशनल यूनियन इरेशनल इक्वल टू रियल नंबर। रिलेशनशिप बिटवीन द वेरियस सेट ऑफ नंबर इज एज अंडर। अच्छा, यहाँ पर अगर आप देख लें ये जो सेट्स है, ये आपको कहा गया समझाया गया कि कौन से सेट्स जो है मिलकर कौन सा सेट बनाते हैं। रियल नंबर का सेट इन सब में से बड़ा है। देखें आप यहाँ पर देखें, होल नंबर, नेचुरल नंबर, इवन नंबर, ऑड नंबर, प्राइम नंबर, ये सारे मिलकर इंटीजर सेट बनाते हैं। अब ये तीनों पहले आप समझ लें, ये तीनों क्या है। इंटीजर सेट, देखिए इंटीजर जो होते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स होते हैं। जीरो और जीरो के साथ पॉजिटिव सारे नंबर्स, 1, 2, 3, 4, 5 टू सो ऑन, और जीरो के नीचे जो -1, -2, -3 अप टू सो ऑन, ये सारे, तो ये वो जीरो होगा। ये सेट जो है ये पॉजिटिव का होगा, मतलब इसमें 1, 2, 3, 4, 5 टू सो ऑन होंगे, और इसमें होंगे -1, -2, -3 अप टू सो ऑन। ठीक है, तो ये तीनों मिलकर, ये जीरो पॉजिटिव नंबर नेगेटिव नंबर्स, ये तीनों मिलकर इंटीजर वाला सेट बनाएंगे। देखिए यहाँ पर फिर से वही पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो वाले लिखे हुए हैं, ये तीनों मिलकर इंटीजर वाला सेट बनाते हैं। और ये बने किससे हैं, तो पॉजिटिव वाले सारे और साथ में ये जीरो, ये इन सब से मिलकर बने हैं। अब आप खुद देखें, अगर ये होल नंबर यहाँ से हटा दें, ये होल नंबर में तो बस सिर्फ जीरो से स्टार्ट हो जाते हैं, बाकी सारे ये नेचुरल नंबर ही होते हैं। ये तीनों जो सेट होते हैं ना, इवन नंबर, ऑड नंबर, प्राइम नंबर, इवन, ऑड और प्राइम, ये तीनों सेट जो है इनके नंबर्स इसी सेट्स में से होते हैं। मतलब नेचुरल नंबर का सेट सबसे बड़ा होता है, फिर इवन नंबर का सेट उससे छोटा है वो होता है, क्योंकि नेचुरल नंबर में 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे सारे होते हैं, इवन नंबर में वो 1, 3, 5 को छोड़कर यानी 2, 4, 6, 8, 10 ऐसे होते हैं, और ऑड नंबर में इवन वाले नहीं होते, यानी 2, 4, 6, 8 वगैरह नहीं होते, इसमें 1, 3, 5, 7 होते हैं। फिर प्राइम नंबर उनसे भी छोटा है, अब उसमें 2 से स्टार्ट हो जाता है, 2 फिर 3, 5, 7 फिर 11 फिर 13 फिर 17 फिर 19 23 29 31 37 इस तरह से नंबर्स आते हैं। प्राइम नंबर वो होते हैं जो कि अपने आप पर डिविजिबल हो और वन पर डिविजिबल हो, जिनके सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर हो, वन एंड द नंबर इटसेल्फ, तो वो प्राइम नंबर कहलाते हैं। तो ये सारे सेट्स मिलकर पॉजिटिव इंटीजर बनाते हैं, इनको पॉजिटिव इंटीजर्स कहा जाता है। ठीक है, और जब उन पॉजिटिव इंटीजर्स के साथ नेगेटिव इंटीजर्स भी कंबाइन कर ले तो ये कंप्लीट इंटीजर का सेट्स बन जाता है, का सेट बन जाता है। और फिर उसी इंटीजर के सेट के साथ अगर हम फ्रैक्शंस भी ऐड कर ले, फ्रैक्शंस मीन जो फ्रैक्शन फॉर्म में नंबर होते हैं, 2/3, 1/4 इस तरह टाइप के जितने भी नंबर्स होते हैं उनको फ्रैक्शंस कहते हैं। तो अगर उन पॉजिटिव नेगेटिव नंबर्स के साथ हम फ्रैक्शन फॉर्म्स भी ऐड कर लें तो वो फिर रैशनल नंबर बन जाते हैं। और रैशनल नंबर के अलावा अलग से एक और सेट भी है, इरेशनल नंबर का सेट, जिसमें इस तरह के नंबर्स होते हैं, पाई होता है, अंडर रूट टू होता है, अंडर रूट थ्री होता है, अंडर रूट फाइव, अंडर रूट सेवन। अंडर रूट के अंदर वाला नंबर जो है वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होना चाहिए, मींस कि 4 नहीं होना चाहिए, 1 नहीं होना चाहिए, 9, 16, 25, 36, 49 इस तरह के नंबर्स नहीं होने चाहिए। ठीक है, तो ये सारे हमारे इरेशनल नंबर आएंगे। तो रैशनल और इरेशनल नंबर के सेट जब कंबाइन हो जाए तो उनसे फिर क्या बनता है, रियल नंबर का सेट। तो ये तो कुछ रिकॉल हो गया नंबर्स के बारे में। यहाँ पर नीचे जो है पेज 51 पर डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है रैशनल और इरेशनल नंबर का। तो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, किसी नंबर को आप डेसिमल फॉर्म में
चेंज कर ले, उसको डेसिमल रिप्रेजेंटेशन कहा जाता है। एवरी रेशनल नंबर कैन बी रिटन एज इधर ए टर्मिनेटिंग डेसिमल और ए रिपीटिंग डेसिमल। टर्मिनेटिंग डेसिमल क्या होता है, जिसकी डिवीजन जो है वो ख़त्म हो जाए, जिस तरह ये है 3/8, इसकी आप डिवीजन कर ले बाय हैंड तो ये यहाँ तक हो जाएगा और बस कंप्लीट हो जाएगा, क्या कहते हैं, डिवीजन इसकी ख़त्म हो जाएगी। और कुछ होते हैं रिपीटिंग डेसिमल, ये दोनों जो है ये रिपीटिंग है, 2/15 कर ले, ये 0.1333 इस तरह 3 3 आता जाएगा, ख़त्म नहीं होगा। तो जो नंबर रिपीट होता है उसको हम एक बार लेकर ऊपर ये बार लगा देते कि इसमें यहाँ पर ये 3 3 रिपीट हुआ है, ठीक है, तो इसको रिपीटिंग डेसिमल कहते हैं। या इसकी जगह आप 1/3 ले लें, या 10/3 ले ले, या इस तरह कोई और फ्रैक्शन ले ले, या तो वो टर्मिनेट होगा इस तरह से, मतलब डिवीजन कंप्लीट हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, और या जो है वो उसमें कोई डिजिट जो है वो बार बार रिपीट होगा। तो ऐसे सारे नंबर्स जो हैं वो क्या, वो रैशनल नंबर कहलाते हैं। ऑल टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग डेसिमल आर रैशनल नंबर। ये जितनी भी टर्मिनेटिंग होते हैं ये इस तरह के, और रिपीटिंग डेसिमल जो इस तरह होते हैं, ये सारे जो है ये रैशनल नंबर कहलाते हैं। ओके, नाउ जस्ट कम टू द नेक्स्ट पेज, एग्जांपल नंबर 1, राइट 3/8 एंड 2/15 एज डेसिमल फ्रैक्शन। ये वही पिछले पेज वाले नंबर्स हैं, इनकी डेसिमल रिप्रेजेंटेशन लिखनी है कि पॉइंट्स में ये किस नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे और पॉइंट्स में हम इनको कन्वर्ट कैसे करेंगे। तो जो ऊपर नंबर होगा वो आपने अंदर लिखना है और जो नीचे है वो बाहर यहाँ पर लिखना है। इधर 8 रह गया है बुक वालों से, तो यहाँ पर आपने 8 लिखना है, ठीक है, जिस तरह ये 2 अंदर लिखा हुआ है और 15 इधर बाहर लिखा हुआ है। अब ये कैसे किया है, तो आप देख ले, इधर बाहर 8 होगा तो 8 1s are 8, तो वो तो बड़ा नंबर आएगा, 3 से बड़ा है, तो आप 3 के बाद पॉइंट लगा कर इधर 0 लगाएं और पॉइंट ऊपर भी लगाएं, पॉइंट के इस साइड पर 0 भी लगा सकते हैं आप, ठीक है, कि ये पॉइंट के इस साइड पर जो 0 होगा ये मीनिंगलेस है, बट ये सिर्फ इसलिए होता है कि उस पॉइंट को जो है वो ये रिप्रेजेंट करता है, पॉइंट को रिप्रेजेंट करने के लिए कि इस 3 और 0 के दरमियान ये पॉइंट है, इसको इसकी रिप्रेजेंटेशन के लिए ये 0 हम लगाते हैं। बाकी अगर ये आप ना भी लगाए तो खैर है। तो 8 3s are 24 आएगा, तो ये एक तरह से हमने इसके साथ 0 लगाया होगा, तो हम कंसिडर करेंगे कि ये 30 है, तो 30 - 24 66 आ जाएगा। फिर एक और 0 यहाँ पर भी लगाएं और यहाँ पर भी लगाएं, क्योंकि हमने ऑलरेडी ऊपर पॉइंट लगाया है, तो हम एट अ टाइम एक स्टेप में हम सिर्फ एक 0 लगा सकते हैं। अगर डबल 0 लगाएंगे तो फिर एक 0 ऊपर भी लगाएंगे, लेकिन अभी हमने सिर्फ एक 0 लगाया एक इस स्टेप के लिए, तो इसलिए एक 0 यहाँ पर लगा ले और तो वही 0 इधर 6 के साथ आ जाएगा। फिर 8 7s are 56, तो यहाँ से 4 आ जाएगा। फिर इसके साथ इधर 0 और इधर 0 लगा ले, ठीक है, तो फिर ये 40, तो 8 5s are 40, तो वो कंप्लीट जो है वो डिवाइड हो जाएगा, रिमाइंडर 0 हो गया, तो ये टर्मिनेट हो जाता है जब रिमाइंडर 0 हो जाता है। यहाँ पर अगर आप देखें 15 1s are 15, वो बहुत बड़ा नंबर आएगा, तो अब ये तो 2 है और ये 15, तो यहाँ पर आप पॉइंट और 0 लगाएं, इधर भी 0 और यहाँ पर इस तरह से पॉइंट, तो अब ये 20 बन गया। तो 15 1s are 15, तो 20 - 15 5 आ गया। तो अब नेक्स्ट स्टेप में एक 0 यहाँ पर लगाएं, एक 0 वही 0 आप इधर भी लगाएं, तो 15 3s are 45, फिर 5 आ गया, फिर एक 0 यहाँ पर लगाएं, उसको इधर भी लगाएं, 15 3s are 45, फिर 5 आएगा, फिर आप एक 0 इधर और एक इधर लगाएंगे, फिर 15 3s are, तो ये 3 3 इस तरह चलता जाएगा। ये नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल है और इसका रिमाइंडर कभी 0 नहीं आएगा। तो ऐसे जो दो एग्जांपल है, ये दोनों नंबर्स, ये दोनों फ्रैक्शन फॉर्म जो है ये रैशनल नंबर के एग्जांपल है, और ये वो मेथड है कि किस तरह हम फ्रैक्शन फॉर्म को रिप्रेजेंट करेंगे डेसिमल फॉर्म में। एक्सरसाइज में ऐसा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 11, तो उसको आपने इस मेथड से करना है, ठीक है, उसमें आपने ये डिवीजन करनी है। मैंने जो पेजेस रेडी की है उसमें मैंने ये डिवीजन नहीं की, ये आप लोगों ने खुद करनी है, ठीक है। मैंने जस्ट उसका ये फ्रैक्शन फॉर्म लिखा है और उसका आंसर लिखा है। आप लोगों ने ये डिवीजन वाला प्रोसेस उसके साथ खुद करना है, और साथ में ये बॉक्सेस बनाकर जो नंबर टर्मिनेटिंग है उसके साथ ये लिखना है, और रिमाइंडर 0 के वाले के साथ ये लिखना है, जिसका रिमाइंडर 0 नहीं है उसके साथ ये लिखना है, और जो नॉन टर्मिनेटिंग है उसके साथ ये लिखना है। ऐसे ही जिस तरह बुक वालों ने लिखा है इस तरह लिखना है।
Irrational number is a number whose decimal representation never terminates or never repeats. जिसका decimal representation ना वो terminate हो रहा हो ना मतलब वो ख़त्म हो रहा हो और ना जो है वो repeat हो रहा हो, कोई number बार बार repeat हो रहा हो, ये उसके example है। एक ये नंबर है, इसमें देखिए इसमें रिपीटिशन नहीं है, अगर आपको ये वन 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 अगर आप इसको रिपीटिशन कह रहे हैं इस तरह नहीं, ये तरतीब से रिपीट नहीं हो रहा, मतलब इधर ज़ीरो फिर वन फिर ज़ीरो, अब इसके बाद फिर अगर वन होता तो ज़ीरो वन ज़ीरो वन ऐसे रिपीट होता, लेकिन इधर एक ज़ीरो है तो इधर दो है, फिर इधर तीन है, फिर इधर चार है, तो ये रिपीटिशन ऐसे नहीं है। ये होना चाहिए था, अगर रिपीटिशन ये तब होता अगर ये होता ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ये इस तरह होता तो फिर हम इसको रिपीटिशन कहते, या इस तरह होता कि 0.01111111, ये सारे वन वन होते तो हम इसको फिर रिपीटिशन कह सकते हैं। ये अभी रिपीट नहीं हो रहा, ये रैंडमली रिपीट हो रहा है, ऐसी रिपीटिशन जो तरतीब से हो, ये तरतीब से नहीं है, तो इसलिए ये रिपीटिशन नहीं है और ये नंबर एक इरेशनल नंबर है। इसको हम फ्रैक्शन फॉर्म में रिप्रेजेंट भी नहीं कर सकते, ये वाला नंबर। इसी तरह अंडर रूट सेवन से ये आता है, ये भी एक इरेशनल नंबर है, ये ख़त्म नहीं हो रहा और ना रिपीट हो रहा है, ठीक है। इसी तरह पाई की वैल्यू जो है ये भी इनफाइनाइट टाइम्स इस तरह जा रही है, ख़त्म भी नहीं हो रही, रिपीट भी नहीं हो रही, तो ये भी एक इरेशनल नंबर है। अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक में हम ये पढ़ेंगे कि नंबर लाइन पर नंबर्स को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। ज़ीरो के लिए आप ये याद रखें कि ज़ीरो ना पॉजिटिव नंबर है और ना नेगेटिव नंबर है, जो भी पॉजिटिव नंबर होते हैं, ए नंबर ग्रेटर देन ज़ीरो वो पॉजिटिव होगा एंड ए नंबर लेस देन ज़ीरो वो नेगेटिव होगा। ज़ीरो जस्ट वो जो है दरमियान में है ना, पॉजिटिव नंबर के लेफ्ट साइड पर और नेगेटिव नंबर के राइट साइड पर, तो जो नंबर जो है ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, अगर ज़ीरो से बड़ा है तो वो नंबर पॉजिटिव कंसिडर होगा, ये तो सिंपल सी बात है, जो ज़ीरो से छोटा है वो नेगेटिव कंसिडर होगा। यहाँ पर आप देख लें नंबर को कैसे हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करेंगे, उसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आपको इस तरह से नंबर दिए होंगे, इनको आपने सबसे पहले पॉइंट्स में कन्वर्ट करना है सबको, ये तो ऑलरेडी पॉइंट में है, इसको आपने पॉइंट्स में कन्वर्ट करना है, इसको इसको और इसको, जब पॉइंट्स में कन्वर्ट कर लें तो उसके बाद आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं नंबर लाइन पर। ये देखिए ज़ीरो के राइट साइड पर सारे पॉजिटिव है और ज़ीरो के लेफ्ट साइड पर सारे नेगेटिव है, ठीक है। तो अब इसको नंबर्स को नंबर लाइन पर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, सबसे पहले आप इनको पॉइंट्स में कंसिडर कर लें। ये देखिए -2.9, तो ये ज़ीरो है, ये -1 -2 ये -3, तो -3 से थोड़ा सा पीछे -2.9 होगा। 2.9 कैसे होगा, देखिए ये -2 है ये -3 है, तो इसका बिल्कुल जो मिड होगा यहाँ पर ये -2.5 होगा, तो -2.5 के बाद -2.6 फिर -2.7 -2.8 एंड -2.9 और फिर -30 यानी -3, ठीक है। और फिर -3/5 है तो इसको आप कन्वर्ट कर ले तो इससे आएगा 0.6 आएगा, -0.6, तो ये वो -0.6 है, बिल्कुल इसके मिड के करीब है। अंडर रूट 3 से जो नंबर आएगा तो वो 0. something इस तरह से 8.9 something इस तरह आएगा, तो यहाँ पर है। फिर पाई की वैल्यू जो है 3.14 something तो है, तो ये देखिए 3 के बाद है 3 point, तो ये तकरीबन 14 something इस तरह आएगा। 17.4 से क्या आएगा, 17.4 को आप डिवाइड कर ले तो आपको मिलेगा 4 4 16 4.25 something, तो ये तकरीबन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आप पहले नंबर को डेसिमल फॉर्म में चेंज कर ले और फिर उसके बाद जो है आप उसको रिप्रेजेंट कर ले नंबर लाइन पर। ये देखिए आपको एक अजीब सा नंबर दिखाई दे रहा है 5/27, तो इसको जब आप डिवाइड करेंगे आपको ये 185 185 185 इस तरह की रिपीटिशन मिलेगी। एक होता है मैंने आपको क्लास 8 में पढ़ाया था स्टूडेंट्स बा स्टूडेंट्स को पाई के हवाले से कि पाई जो है वो इरेशनल नंबर है, लेकिन हम जो 22/7 यूज़ करते हैं वो पाई की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, वो पाई की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है, या ये 3.14 जो हम यूज़ करते हैं 3.14 भी पाई की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, अप्रॉक्सीमेट है। पाई की एग्जैक्ट वैल्यू 3.141529 और फिर उसके बाद डिफरेंट डिजिट्स आ जाते हैं, बहुत बड़ी वैल्यू है पाई की, मतलब डिजिट्स के हवाले से अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा डिजिट्स उसमें आ रहे हैं।
बाकी उसकी वैल्यू 3 और 4 के दरमियान ही है, लेकिन उस नंबर को हम कैलकुलेशन में यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि वो बहुत लंबा हो जाएगा, तो उसकी कैलकुलेशन एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लाई डिवाइड वो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो हम आसानी के लिए 3.14 यूज़ कर लेते हैं या 22/7 यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। ये उनकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है, और इनकी जो अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज़ हम यूज़ कर रहे हैं वो रैशनल है, लेकिन पाई की अपनी ओरिजिनल वैल्यू इरेशनल है, ठीक है, ये आप याद रखें। और ये बात आप 2-3 बार सुने ताकि आपको अच्छी तरह याद हो जाए। ये देखिए इस एग्जांपल को, इसमें ये 3 फ्रैक्शन दी हैं, इनको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है। तो ये देखिए हर एक को पहले डेसिमल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है, और वही डेसिमल फॉर्म इन्होंने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया हुआ है। ये 0 है तो 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7 और ये दरमियान वाला 0.75, ठीक है। तो यहाँ तक इस तरह से आएगा, फिर ये 0.4 हो गया, ये 0.3, देखिए 0.1, 2 और 0.3। तो ऐसे नंबर्स को हम रिप्रेजेंट करेंगे। अब इस एक्सरसाइज की तरफ आ जाए, तो इस एक्सरसाइज के लिए आप यहाँ पर अगर ये देखिए आपका डिटेल पेज है, चैप्टर नंबर 2, चैप्टर नेम है, टॉपिक नेम है एक्सरसाइज 2.1, पेज नंबर 50 से चैप्टर स्टार्ट है, 54 पर एक्सरसाइज है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, इस एक्सरसाइज का, विच आर होल नंबर। होल नंबर कौन से होते हैं? 0 से जो स्टार्ट हो, 0, 1, 2, 3, 4, 5 टू सो ऑन, लेकिन हमने होल नंबर इन में से सेलेक्ट करने हैं। तो इन में से जो है ये 3 आ रहा है, ठीक है, 3 है, फिर ये 1 है, और √36 जो है, √36 क्योंकि ये 6 की इक्वल है, √36 को अगर आप कैलकुलेट कर ले, से 6 आ रहा है, तो 3, √36 और 1, ये होल नंबर हो गए। विच आर इंटीजर, इंटीजर कौन से होते हैं? पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स, प्लस माइनस में जो होते हैं, 0 फिर 1, 2, 3, 4, 5 टू सो ऑन, और −1, −2, −3, ये सारे ये इंटीजर होते हैं। तो ये देखिए ये कंप्लीट नंबर, ये 3 जो है ये इंटीजर में से आ रहा है, ये नेगेटिव है, लेकिन ये पॉइंट्स वाला नंबर है, ठीक है। पॉइंट वाला और फ्रैक्शन फॉर्म वाला इंटीजर नहीं होता, कंप्लीट नंबर जो है वो इंटीजर में आता है, जिस तरह ये 3 है, या √36 हो गया जो कि 6 की इक्वल है, और −9 हो गया, और 1 हो गया, तो ये सारे जो है ये इंटीजर में आते हैं। यहाँ पर ये कॉमा नहीं है, ये 4 होल 2/3 है, ठीक है, इस तरह है। और फिर इसके बाद है विच आर इरेशनल नंबर। इरेशनल नंबर वो होते हैं जो कि एक तो जिसमें स्क्वायर रूट आ जाए, स्क्वायर रूट के अंदर वाला नंबर परफेक्ट स्क्वायर ना हो, इसमें भी स्क्वायर रूट है लेकिन स्क्वायर रूट के अंदर का नंबर जो है वो परफेक्ट स्क्वायर है, तो ये इरेशनल नहीं होगा। इरेशनल के लिए ये ज़रूरी है कि स्क्वायर रूट के अंदर वाला नंबर परफेक्ट स्क्वायर ना हो। ये जिस तरह ये 3 है, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, 7 भी है, −14, ये 14 जो है, तो ये तीनों जो है ये इरेशनल में आते हैं। और साथ में ये पाई, पाई −√14, √7 और √3, ये सारे जो है ये इरेशनल नंबर है। यहाँ पर आप देखिए वो चारों नंबर। विच आर नेचुरल नंबर, तो नेचुरल नंबर वही होंगे जो कि होल नंबर है ये वाले, लेकिन नेचुरल नंबर होल नंबर में 0 होता है और नेचुरल में 0 नहीं होता, लेकिन इन नंबर्स में तो 0 गिवन भी नहीं है, तो इसलिए जो नेचुरल नंबर है वो होल नंबर भी होंगे, ठीक है। फिर उसके बाद है विच आर रैशनल नंबर। अब रैशनल नंबर, तो रैशनल नंबर वो नंबर्स होंगे जो कि इरेशनल नहीं होंगे, ठीक है। ये देखिए हमने इन नंबर्स में से ये वाले नंबर ये हमने इरेशनल कंसिडर किए हैं, ठीक है, कि ये वाले नंबर जो है ये इरेशनल है, ये चारों। अब ये चारों अगर हम इन सब से हटा दें तो इन सब में सिर्फ और सिर्फ रैशनल रह जाएंगे, ठीक है। मैंने आपको इससे पहले भी बताया लेक्चर के स्टार्ट में भी कि जो नंबर रैशनल होगा वो इरेशनल नहीं होगा, और जो इरेशनल होगा वो रैशनल नहीं होगा। अब ये सारे नंबर्स या तो रैशनल है या इरेशनल है, ठीक है। तो अगर ये हमने इनसे इरेशनल हटाए हैं, एक ये नंबर हटाया है, एक ये नंबर हटाया है, एक ये वाला और एक ये वाला, इन तीनों और इस फोर्थ नंबर के अलावा जो बाकी जितने नंबर्स रहते हैं ये सारे रैशनल होंगे। रैशनल नंबर में पॉइंट्स वाले भी आते हैं, फ्रैक्शन फॉर्म वाले भी आते हैं, कंप्लीट नंबर्स भी आते हैं, पॉजिटिव भी आते हैं, नेगेटिव भी। देखिए पॉइंट्स वाला भी है, ये कंप्लीट नंबर है, ये फ्रैक्शन फॉर्म है, पॉइंट वाला है नेगेटिव में, ये तो 6 की इक्वल है, ये फ्रैक्शन फॉर्म है नेगेटिव, ये −9, 1, 4 होल 2/3, और ये भी पॉइंट्स वाला, ये सारे रैशनल हो गए।
रियल नंबर कौन से होंगे, ये जो गिवन नंबर जितने हैं ये सारे रियल नंबर हैं, जो कि रैशनल भी है और इरेशनल भी है, ये सारे रियल नंबर्स हैं। विच आर रैशनल नंबर बट नॉट इंटीजर। अब आप ये देखिए, ऐसे नंबर जो कि रैशनल है लेकिन इंटीजर नहीं है, ऐसे क्वेश्चन के लिए आप ये रैशनल नंबर वाले आंसर को देखें, इसमें से आप वो नंबर्स हटा दें जो कि इंटीजर है। ये थ्री इंटीजर है, इंटीजर मैं फिर से आपको बता दूं, कंप्लीट नंबर होगा, या पॉजिटिव या नेगेटिव लेकिन कंप्लीट नंबर, फ्रैक्शन फॉर्म भी नहीं होगा और पॉइंट्स वाला डेसिमल रिप्रेजेंटेशन में भी नहीं होगा। ये कंप्लीट इंटीजर है, ये कंप्लीट इंटीजर है, ये सिक्स की इक्वल है, ये माइनस नाइन कंप्लीट इंटीजर है और वन कंप्लीट इंटीजर है। ये हटा दें यहाँ से तो ये पॉइंट्स वाले और फ्रैक्शन फॉर्म वाले रह जाएंगे। तो ये देखिए पॉइंट्स वाला और फ्रैक्शन फॉर्म वाले रह गए, ये माइनस सेवन बाई सिक्स है, ये टू बाई थ्री है, फोर होल टू बाई थ्री, यहाँ पर इनसे मुझसे गलती हुई है। देखिए यहाँ पर ये इस तरह है, जिस तरह ये नंबर है ना ये वाला, तो इसकी जगह हम ये इधर पुट कर लेंगे तो ये हमारे पास ऐसे बन जाएगा, ये फोर होल टू बाई थ्री ऐसे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, विच आर इंटीजर बट नॉट होल नंबर। ऐसे इंटीजर जो कि होल नंबर्स नहीं है। अब इसके लिए आप इंटीजर वाले आंसर की तरफ आ जाए, यहाँ पर हमारे पास इंटीजर वाला है, देखिए इंटीजर, ये इंटीजर्स है इनमें से। अब ऐसे इंटीजर जो कि होल नंबर नहीं है, होल नंबर में जीरो और पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, तो वो वाले नंबर यहाँ से हटा दे, जीरो और पॉजिटिव वाले नंबर, जीरो तो ऑलरेडी नहीं है तो पॉजिटिव नंबर हटा दे, ये भी पॉजिटिव है, ये भी और ये वन भी, तो ये तीनों जब हटाएंगे तो माइनस नाइन रह जाएगा। तो माइनस नाइन एक ऐसा इंटीजर है जो कि होल नंबर नहीं है, तो इस क्वेश्चन का आंसर यही हो जाएगा कि ओनली माइनस नाइन इज इंटीजर बट इट इज़ नॉट अ होल नंबर। विच आर इंटीजर बट नॉट नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर और होल नंबर में क्या डिफरेंस है, सिर्फ एक जीरो का ही है, मतलब कि नेचुरल नंबर में जीरो नहीं होता और होल नंबर जीरो से स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर इन ये जो इस क्वेश्चन में गिवन नंबर्स है उसमें तो जीरो है ही नहीं, तो यहाँ पर ये दोनों एक ही सेट को जो है रिप्रेजेंट करेंगे, तो वही इंटीजर वाले की तरफ आ जाए। इंटीजर वाला जो क्वेश्चन था, आंसर था, ये देखिए ये इंटीजर नंबर इंटीजर्स हैं, तो इनमें से आप रियल नंबर सॉरी नेचुरल नंबर हटा दें। नेचुरल नंबर ये है, थ्री है, ये वन है और अंडर रूट 36, यहाँ से मतलब सिक्स आएगा तो वो भी नेचुरल हो गया, तो हटा दे तो माइनस नाइन फिर रह जाएगा, तो इसका भी वही आंसर होगा। विच आर रियल नंबर बट नॉट इंटीजर। ऐसे रियल नंबर जो कि इंटीजर ना हो, तो रियल नंबर तो सारे हैं, तो उन सब से आप इंटीजर हटा दें, ये सारे रियल नंबर्स हैं यहाँ पर, ठीक है, ये सारे रियल नंबर्स हैं, इनसे आप इंटीजर हटा दें। इंटीजर कौन से हैं, ये थ्री इंटीजर है, ये जो है अंडर रूट 36 इंटीजर है, ये माइनस नाइन और वन इंटीजर है, ये सारे इंटीजर है, ये चार नंबर्स, ये हटा दे, इनके अलावा बाकी सारे नंबर्स लिख ले, ये आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो कि ये सारे रियल नंबर है लेकिन इंटीजर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 11 में डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है, तो ये इसकी डिवीजन आप लोगों ने खुद करनी है, वो पूरा डिवीजन वाला प्रोसेस, इसमें ये 6 रिपीट हो रहा है, तो ये आप 6 के ऊपर ये बाहर लिख सकते हैं, 6.7, 6 अंदर लिखना है, 7 बाहर लिखना है, डिवाइड करना है, इसका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ये आएगा, कंप्लीट डिविजिबल होगा, 2/9 से 0.2222 इस तरह आएगा, रिपीट होता जाएगा, तो इसके ऊपर ये बार लिखा हुआ है, 1/8 आप डिवाइड कर ले, 0.125 आएगा, ऊपर वाला नंबर अंदर लिखना है, नीचे वाला बाहर लिखना है, ठीक है। फिर नंबर लाइन पर रिप्रेजेंटेशन है, 1/3 को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो इसके लिए आपको जितने नंबर्स गिवन हैं, एक 1/3 है, एक 1/4 है, 1/9 है, 1/10 है, तो पहले आपने ये चारों नंबर्स आपने पॉइंट्स में कन्वर्ट करने हैं, 1/3 को कन्वर्ट करें 0.33 आएगा, फिर ये 0 से लेकर 1 तक ये नंबर लाइन है, 0.1, 0.2, ये 0.3 हो गया, ठीक है। 1/4 है तो 1/4 को पॉइंट्स में कन्वर्ट करें 0.25 आएगा, तो ये 0, 0.1, 0.2 और दरमियान में 0.25। 1/9 से 0.11 आएगा, तो यहाँ पर ये 0.1 है तो इससे थोड़ा सा आगे 0.11 हो जाएगा, और 1/10 से 0.1 आएगा तो ये बिल्कुल लाइन के ऊपर होगा। देखिए इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है, वो 0.11 है मतलब 11 है, तो अगर ये लाइन 10 है तो इससे थोड़ा सा आगे 11 होगा, और ये एग्जैक्टली 10 मतलब ही कंसिडर कर ले आप इसको, तो ये लाइन के ऊपर आएगा।
तो 0.11 0.1 के थोड़ा आगे होगा और 0.1 बिल्कुल एग्जैक्टली इसी पॉइंट के ऊपर होगा। ये आपका एक्सरसाइज 1.1 है स्टूडेंट। मैं फिर से आपको बताता चलूँ, पिछले चैप्टर में जिस एक्सरसाइज के जिस क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हो, इस चैप्टर की किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हो, आप एक्सरसाइज का नंबर, क्वेश्चन का नंबर, पार्ट का नंबर वो मेंशन कर लें, कमेंट्स में लिख लें, उस पर हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। और जितने लेक्चर्स हमने पढ़े हैं, ठीक है, ये सारे आपने नीट कॉपी में अच्छी तरह से लिखने हैं, ठीक है, कोई भी चीज़ इसमें मिस नहीं करना, ये दोबारा से नहीं पढ़ाए जाएंगे क्लास में। तो आप कोशिश करें कि हर चीज़ आपको समझ आ जाए, और उसको जो चीज़ समझ नहीं आ रही, जो लेक्चर समझ नहीं आ रहा, उसको कम से कम 2 बार 3 बार जो है वो प्ले कर ले और अच्छी तरह इसको सुन ले, ठीक। स्टूडेंट्स मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।